हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको पॉकेट फेटल डॉपलर, जो ये दिख रहा है आपको, पॉकेट फेटल डॉपलर है, इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा और ये किस तरीके से काम करता है वो मैं बताऊंगा। तो थोड़ा सा आप इसको डाउन में दिखाइए। ये फेटल डॉपलर है और इसका ये मॉडल नंबर है JSL1501 करके, ये कुछ इस तरीके का है। तो इसको ओपन करता हूँ, ये फीचर्स वगैरह लिखे हुए हैं इसमें। ये अपना यहाँ से अनबॉक्स करता हूँ तो सबसे पहले इसमें ये देखता हूँ क्या क्या निकल रहा है। इसमें 2 सेल हैं, AA बैटरी है और ये एक पेपर फोल्ड किया हुआ रखा है। इसको बेसिकली यूजर ऑपरेशन मैनुअल बोलते हैं, जिसमें कुछ स्पेक्स वगैरह कुछ लिखे हुए हैं, क्या क्या फीचर्स हैं इसके वो सब है। देखिए ये पाउच है और बॉक्स एम्प्टी है। पाउच में देखते हैं क्या ये है। इसका काम होता है अनबॉर्न बेबी की हार्ट रेट देखना। तो बैक साइड में देखते हैं, ये प्रॉब है, इसको प्रॉब बोलते हैं। ये डिटैचेबल है, यहाँ से कनेक्ट करेंगे और यहाँ से निकाल देंगे। बट यहाँ से ये जॉइंट रहेगी। बैक साइड में देखेंगे तो बैटरी होल्ड करने के लिए एक बैटरी बॉक्स है। ये पॉजिटिव नेगेटिव देख के लगाएंगे। मेरे को तो पता है इसलिए मैंने डायरेक्ट यहाँ पे लगा दिए हैं और इसको लॉक कर दिया। ये जो है प्रॉब होल्डिंग के लिए है। ये ऑन ऑफ बटन है। ये लेफ्ट राइट का जो बटन है ये वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज करने के लिए है। तो सपोज दैट इसको मैं स्टार्ट करता हूँ। अभी ये स्टार्ट हो गया है, आपको बैटरी सिंबल दिख रहा होगा, यहाँ पे एक ब्लैंक रीडिंग दिख रही है और BPM ब्रीथ पर मिनट यहाँ पे दिख रहा है। ये फ्रिक्वेंसी दिख रही है और ये स्पीकर का सिंबल आ रहा है। अभी सपोज दैट हमने ये एब्डोमिनल पे लगाया है और चेक कर रहा हूँ तो ये किस तरीके से रीडिंग शो हो रही है ये आपको दिखाई देगा। ठीक है, कम हो रही है या ज्यादा हो रही है, जो भी आ रही है वो इस तरीके से शो हो रही है आपको। डिस्कनेक्ट भी हो गया, ठीक है, ये भी आ रहा है। यहाँ से हम अगर एक बार क्लिक करेंगे तो ये बैकग्राउंड ऑफ हो जाएगा, जो बैकलाइट फंक्शन है ये ऑफ हो जाएगा और दोबारा से क्लिक करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। ये BPM का फंक्शन है, ये MHz, यानी कि इतनी मेगाहर्ट्ज की ये फ्रिक्वेंसी आ रही है इसमें। यहाँ पे जेल लगाने के बाद ही हम एब्डोमिनल पे इस तरीके से करते हैं। आपको देखो साउंड भी सुनाई दे रही होगी इसमें, तो ये साउंड भी आता है। जब हमें ये यूज कर लेंगे, अभी हमारी बैटरी भी डिस्चार्ज हो रही है, ये जब हम इसको यूज कर लेंगे तो इसको रखने का तरीका है, आप यहाँ से सबसे पहले लगाइए, लग करिए, इसके बाद हम इस बैटरी को निकाल के ही बॉक्स में रखेंगे। जब यूज करना होगा जब भी हम बैटरी लगाएंगे, बाकी इसको खाली रहने देंगे। अगर हमारी ये बैटरी लगी रहेगी तो ये फिर खराब हो जाएगा, ये सेल लीक कर जाएंगे और अंदर सर्किट में चले जाएंगे। थैंक यू।